तो यहाँ पर आज हम बात करने वाले हैं आपके फ़ोन की कुछ स्पेशल रिंगटोन के बारे में। देखिए काफ़ी फ़ोन के अंदर आपको, बल्कि सभी फ़ोन के अंदर आपको बाय डिफ़ॉल्ट कुछ रिंगटोन मिल जाती हैं, लेकिन मैं आज आपको आपके फ़ोन के लिए कुछ ज़बरदस्त और कमाल की रिंगटोन बताने वाला हूँ। देखिए ऐसे होगा, आपके पास किसी का कॉल आया और आपके आसपास आपके दोस्त वगैरह बैठे हैं और जब आपके फ़ोन में वो रिंगटोन प्ले होगी तो वो दोस्त भी यार काफ़ी चौंक जाएंगे और आपसे ज़रूर पूछेंगे भाई आपने ये रिंगटोन कहाँ से डाउनलोड की। देखिए मैं आपको काफ़ी वीडियो में काफ़ी रिंगटोन के बारे में बता चुका हूँ, बट जो रिंगटोन मैं आज आपको बताने वाला हूँ वह रिंगटोन काफ़ी ज़बरदस्त और काफ़ी कमाल की होने वाली है। तो वीडियो को लास्ट तक देखना, वीडियो को स्किप मत करना। वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करना। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करने के बाद घंटी ज़रूर दबाना ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल पाए। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए अब आपको यहाँ पर मेरे फ़ोन की स्क्रीन नजर आएगी। पहले मैं आपको कुछ रिंगटोन सुना दूं। मैं यहाँ पर आपको सभी रिंगटोन नहीं सुनाऊंगा, सिर्फ मैं आपको कुछ रिंगटोन सुनाऊंगा, फिर आप डिसाइड कर लेना कि आपको इस ऐप को डाउनलोड करना है या नहीं। तो यहाँ पर देखिए जैसे मैं ऐप को ओपन करूंगा तो मेरे सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस आएगा। अब यहाँ पर आपको स्क्रीन के ऊपर भी दिख रहा होगा। अब देखिए आपको यहाँ पर हर तरह की रिंगटोन मिलेगी। देखिए जैसे कि यहाँ पर आपको ऊपर मिल जाएगा टॉप गुजराती, देशभक्ति, हरियाणवी, इंग्लिश, हिंदी, मतलब सभी रिंगटोन आपको यहाँ पर मिल जाती हैं। अब यहाँ पर देखिए अगर मैं टॉप हिंदी ही सिलेक्ट हूँ, अब यहाँ पर देखिए एहसास की जो जुबान बहुत आई गई यादें। देखिए मैं आपको यहाँ पर सभी रिंगटोन नहीं सुना सकता, मैं सिर्फ आपको कुछ ही रिंगटोन सुनाऊंगा। जैसे कि यहाँ पर अगर मैं और भी आपको रिंगटोन सुनाना चाहूँ, जैसे आप ऊपर आपको देखिए एक स्लाइड मिलेगा, वहाँ पर आपको सभी कैटेगरी मिल जाएंगी। जिस कैटेगरी की आपको रिंगटोन चाहिए आप वो कैटेगरी यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। कोई भी कैटेगरी, जिसकी हरियाणवी करूँ यहाँ पर मैं, और यहाँ पर देखिए अब यहाँ पर अगर मैं आपको दूसरी कैटेगरी सुनाऊँ, जैसे कि यहाँ पर मैं देशभक्ति, तो आपको यहाँ पर देशभक्ति रिंगटोन मिल जाएंगी। मान लीजिए अगर आप इस रिंगटोन को सेट करना चाहते हैं तो आप इस रिंगटोन के ऊपर क्लिक कीजिए। अब इसके बाद नीचे आपको एक एरो का आइकन मिल जाएगा, वहां पर आप क्लिक कीजिए। अब आप इस रिंगटोन को डाउनलोड, रिंगटोन या नोटिफिकेशन या अलार्म या किसी एक कॉन्टैक्ट को भी आप इस रिंगटोन को सेट कर सकते हैं। तो काफ़ी ज़बरदस्त ऐप है, आपको यहाँ पर हर तरह की रिंगटोन मिलेगी। तो अगर आप इस ऐप को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आपको सबसे पहले अपने फ़ोन का प्ले स्टोर ओपन करना होगा और वहाँ पर आपको टाइप करना होगा मोब कप रिंगटोन्स। देखिए आप इस ऐप का आइकन भी दे सकते हैं, आपको इस ऐप को डाउनलोड करना होगा। आई होप दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करना। दोस्तों फिर मिलता हूँ एक और नई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।